Good afternoon, friends. This is a day first. Start. फर्स्ट स्टेप होता है न्यू न्यू बनाना। डेढ़ मीटर डेप्थ है इस गड्ढे की। सबसे पहले मकान के चारों ओर नींव बनती है, जो कि 3 फुट चौड़ी होती है और 1.5 मीटर डेप्थ होती है उसकी। इस प्लॉट पे 19 पिलर हैं। हर पिलर 3 फुट चौड़ा और ज़मीन से 1.5 मीटर गहरा है। तीन फुट लंबाई चौड़ाई, 3 बाई 3 और डेप्थ है ज़मीन से 1.5 मीटर।